बाइक का इंजन बंद करने के बाद भी उसमें टिक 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 जैसी इरिटेटिंग नॉइज आती है। तो वो नॉइज कौन सी खराबी को दर्शाती है और क्या ये खराबी है भी बताऊंगा अगले 1 मिनट में। बाइक के इंजन में जब पेट्रोल जलता है तो उसमें से बहुत हार्मफुल गैसेस निकलती है। उसमें से एक गैस होती है कार्बन मोनोऑक्साइड, और ये कार्बन मोनोऑक्साइड ज्यादा हाई कॉन्सेंट्रेशन में हो जाए तो ये इंस्टेंट डेथ दे सकती है। तो वहां पर इसको ट्रीट करने के लिए कंपनी बाइक्स में लगाती है कैटालिटिक कन्वर्टर। कैटालिटिक कन्वर्टर इस कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट कर देती है। कैटालिटिक कन्वर्टर के अंदर प्लैटिनम, टाइटेनियम, पैलेडियम, कुछ इस तरह के प्रेशियस मेटल्स होते हैं। तो वो इन गैसेस को ट्रीट करते हैं। और क्या होता है, जब इंजन चल रहा होता है तो जब एग्जॉस्ट गैसेस हैं बहुत ज्यादा हीटेड निकलती हैं और वो इस कैटालिटिक कन्वर्टर के थ्रू पास करती हैं, तो इस कैटालिटिक कन्वर्टर को बहुत ज्यादा हीट का सामना करना पड़ता है। बहुत ही ये हीटेड हो जाता है, उसका साइज बढ़ जाता है। जब हम इंजन ऑफ करते हैं तो वो वापस ठंडा होता है और ठंडा होने की वजह से साइज वापस कम होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो जो बाइक के अंदर क्लैंप्स लगे रहते हैं, जो अंदर स्पॉट वेल्डिंग रहती है, वो सारी चीजें कॉन्ट्रैक्ट होती हैं और उसकी वजह से वो टिक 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 इरिटेटिंग से आपको नॉइज सुनने को मिलती है। तो ये कोई खराबी नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल सी चीज है जो कि बेसिकली हर मोटरसाइकिल्स में होती है। अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।